आओ गाइस, आज तो मैं दिखाता हूँ कि कनाडा में पैसे कमाना कितना ही आसान है। तो हम घर से बाहर निकलेंगे और देखते हैं कि पैसे हम कैसे कमा सकते हैं, क्या क्या जरिए हैं। ये आज तो कमाने की जरूरत नहीं है, आज तो भगवान पे लगा दिए। रात को ही स्नो स्टॉर्म आया तो आज हम यहीं पे, बस हमें कुछ नहीं करना, घर के बाहर आना है और आराम से अपने जो पैसे यहाँ पे आए हुए हैं इनको उठाना है। ऐसे ही लगे होते हैं, बस आपको भी उतारने हैं, ढूंढने हैं। और बेस्ट पार्ट क्या है कि आपकी हाइट के अकॉर्डिंग लगे होंगे। तो ये हमारे पैसे आगे, कोई जो चले गए कोई बात नहीं। तो जैसे हम आगे निकलेंगे पैसे उठाएंगे, जेब में डालते चले जाएंगे।